जापान के इस अनाथ बंदर का अपनी रूई वाली माँ से लगाव देखकर अगर आपकी आंखें नम हुई तो मुबारक हो, आपके अंदर इंसानियत अभी जिंदा है। लेकिन क्या आप अपने ही देश में एक ऐसे नर्क को जानते हैं जो हमने, तुमने और इन सरकारों ने मिलकर बनाया है? भारत में हर साल प्रदूषण से 21 लाख लोग मरते हैं। इसमें 1.5 लाख सिर्फ मासूम बच्चे होते हैं जिनकी कोई भी गलती नहीं। देश में 3 करोड़ अनाथ बच्चे हैं जिनकी हालत बदतर है। और गरीबी का आलम यह है कि 45 लाख बच्चे क्लास 5 से पहले ही स्कूल छोड़ सड़क पर कूड़ा बीनने के लिए मजबूर। सबसे घिनौना सच ये है 10 साल से कम उम्र की हजारों बच्चियां गायब होती और दरिंदगी का शिकार बनती। हमारा लॉ एंड ऑर्डर उन दरिंदों को सजा तक नहीं दे पाता।